अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू आपका इस्तकबाल है गौ शेख टी वी यूट्यूब चैनल में आप हजरात की खिदमत में एक दरख्वास्त है कि जो लोग अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो इस्लामी मालूम इस्लाही बयानात और दीनी मसाइल के जानने के लिए सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और सवाब की नीयत से दूसरों को शेयर करें और हमारी हिम्मत अफजाई के लिए लाइक और कमेंट जरूर करें एहतराम मज़त साम और मेरी दीनी व इस्लामी माँ और बहनों आज के इस मजलिस में शर फातहा के शुरू की तीन आयात का आसान तर्जमा और ख़ुलासा बयान किया जाएगा शुर फातहा की पहली आयत है अलहमदिल्लाबीन इस आयत में पहला लफ्ज अलहमद है हमद कहते ही होसनाउ बिल्सानी अलजमीलखती नेमतन काना अवैरहा यानी किसी की इख्तियारी खूबी पर ज़ुबान से तारीफ़ करना खाव व ख़ूबी बतौर इनाम के हो या कुछ और उसी तरह अरबी में एक दूसरा लफ्ज़ भी आता है मदह मदाह के माने भी तारीफ करना मगर हमद और मदाह में फ़र्क़ यह है कि हमद इख्तियारी खूबी पर बोला जाता है और मदाह इख्तियारी और गैर इख्तियारी दोनों खूबियों पर बोला जाता है दूसरा फ़र्क यह है कि हमद जिंदा की तारीफ़ करने को कहा जाता है और मदा जिंदा और मुर्दा दोनों की तारीफ़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है तीसरा फ़र्क़ यह है कि हमद किसी की वाकई ख़ूबी पर बोला जाता है और मदा वाकई और गैर वाकई दोनों दोनों खूबियों पर भी बोला जा सकता है दूसरा लफ्ज़ अल्लाह है और अल्लाह वजूदी सिफात तजमयजम कमाली यानी अल्लाह वो हस्ती है जिसके लिए वजूद हमेशा ज़रूरी है और वो तमाम खूबियों को जमा करने वाला है तीसरा लफ्ज़ रब है रब के माने परवरिश करना और किसी चीज़ को धीरे धीरे कमाल तक पहुँचाना चौथा लफ्ज़ आलमीन है यह आलम की जमा है आलम के माने जहां जहाँ फातिहा की दूसरी आयत और रहीम है रहमान के माने बड़ा मेहरबान और रहीम के माने निहायत रहम वाला तीसरी आयत मालिक्दीन मालिक इस लफ्ज़ को दो तरह पढ़ा गया है एक मालिक जिसके माने आका के हैं दूसरा मलिक जिसके माने बादशाह के हैं जो लोग इस लफ्ज़ को मलिक पढ़ते हैं उनका कहना है कि मालिक के मुकाबले में मलिक पढ़ने में अजमत ज़्यादा है क्योंकि एक ही मुल्क में मालिक बहुत से आदमी हो सकते हैं जैसे सोने चांदी का मालिक माल दौलत का मालिक ज़मीन जायदाद का मालिक वगैरह लेकिन एक मुल्क में बादशाह सिर्फ़ एक ही होता है इसलिए मालिक पढ़ने के बजाय मलिक पढ़ना बेहतर है दूसरी वजह यह है कि मालिक का हुक्म सिर्फ उसके ममलूक पर ही चलता है सब पर नहीं चलता लेकिन बादशाह का हुक्म मुल्क के तमाम रियाया पर चलता है इसलिए मलिक के बजाए इसलिए मालिक के बजाए मलिक पढ़ना बेहतर है तीसरी वजह यह है कि आलमीन से भी मालिक होना समझ में आता है अगर यहाँ भी मालिक पढ़ेंगे तो एक ही लफ्ज़ का मुक़र्रर आना लाज़िम आता है अगर मलिक पढ़ेंगे तो तकरार लाजिम नहीं आता इसलिए मालिक के बजाय मलिक पढ़ना बेहतर है चौथी बात मालिक की इतात सिर्फ़ ममलूक पर ज़रूरी है और बादशाह की अतात मुल्क के तमाम लोगों पर ज़रूरी है इसलिए मालिक के बजाय मलिक पढ़ना बेहतर है पाँचवीं वजह यह है कि क़ुरान की आखिरी सूरत नास है उसमें मलिक नास है अगर क़ुरान की पहली सूरत फातिहा में मालिक पढ़ेंगे तो दोनों सूरतों में लफ्ज़ अलग अलग हो जाएगा अगर मलिक पढ़ेंगे तो कुरान के आखिरी सूरत और पहली सूरत दोनों सूरतें एक दूसरे के मुनासिब हो जाएंगी। इसलिए मालिक के बजाय मलिक पढ़ना बेहतर है और जो लोग इस लफ्ज़ को मालिक पढ़ते हैं उनका कहना यह है कि इस लफ्ज़ को मलिक के बजाय मालिक पढ़ना ही अफजल है क्योंकि मालिक अपने ममलूक को बेच सकता है मगर बादशाह को अपने रियाया को बेचने की इजाज़त नहीं है दूसरी वजह यह है कि बादशाह सिर्फ इंसानों का होता है गैर इंसान का नहीं लेकिन मालिक इंसानों का भी होता है और गैर इंसान जानवर वगैरह का भी इसलिए मलिक के बजाय मालिक पढ़ना बेहतर है तीसरी वजह रियाया बादशाह के मुल्क से भाग सकती है और उसकी बादशाहत ख़त्म हो जाती है लेकिन ममलोक मालिक के मिल्क से नहीं निकल सकती इसलिए मलिक के बजाय मालिक पढ़ना अफजल है चौथी वजह ममलूक पर मालिक की खिदमत वाजिब है लेकिन रियाया पर बादशाह की खिदमत वाजिब नहीं है इसलिए मलिक के बजाए मालिक पढ़ना बेहतर है पांचवी वजह यह है कि रियाया बादशाह की इजाज़त के बगैर भी तसरफ कर सकती है लेकिन ममलूक अपने हाकिम के इजाज़त के बगैर कोई तसरफ नहीं कर सकता इसलिए मलिक के बजाय मालिक पढ़ना बेहतर है छठी वजह यह है रियाया की बादशाह से इंसाफ़ और अदल की उम्मीद होती है और ममलूक को अपने मालिक से रहम करम की तवक्को होती है और अदल इंसाफ के मुकाबले में रहम करम बेहतर है इसलिए मलिक के बजाय मालिक पढ़ना बेहतर है सातवीं वजह यह है कि बादशाह में रोब और दबदबा ज़्यादा होता है और मालिक में शफ़क़त और मेहरबानी और रोब और दबदबे के मुकाबले में शफक्त और मेहरबानी बेहतर है इसलिए मलिक के बजाय मालिक पढ़ना बेहतर है आठवीं वजह यह है बादशाह के सामने जब लश्कर पेश किया जाता है तो बीमारों माजूरों और कमज़ोरों को सिर्फ नज़रअंदाज किया जाता है लेकिन मालिक के पास जब बीमार माजूर और कमज़ोर गुलाम बांदी पेश किए जाए तो मालिक उनकी मदद करता है और उनकी खूब ख़बरगिरी करता है इसलिए मलिक के बजाय मालिक पढ़ना बेहतर है नवी वजह यह है कि रियाया को अपने बादशाह से उतनी मोहब्बत और ताल्लुक़ नहीं होता जितना ममलूक अपने हाकिम से होता है इसलिए मलिक के बजाय मालिक पढ़ना बेहतर है दसवीं वजह यह है कि मलिक के मुकाबले में मालिक में एक हरफ ज़्यादा है और कुरान मजीद के एक हरफ़ के पढ़ने से दस नेकियां मिलती हैं तो मलिक के बजाय मालिक पढ़ने से दस नेकियां पढ़ने वाले को ज़्यादा मिलती हैं इसलिए मलिक के बजाय मलक मालिक पढ़ना ही बेहतर है मालिक योम दीन में दूसरा लफ्ज़ योम है जिसके माने दिन के हैं तीसरा लफ्ज़ दीन है जिसके माने बदले के हैं पहले इन तीन आयतों का तर्जुमा शमात फरमाए आलमीन हकीकी तारीफ अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का परवरिश करने वाला है अर्रहीम। बड़ा और बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला मालिक यूमद्दीन बदले के दिन का मालिक चौथा नाम सूरतुल कंज है कंजुन के माने खजाने के ही चूँकि सूर के तमाम आलूम का एक बहुत बड़ा ख़ज़ाना है इसलिए सूर फातिहा को कंज नाम रखा गया है दूसरी वजह यह है कि सुर फातिहा अर्श के नीचे रहने वाले ये ख़ज़ाने से निकाल कर नाजिल की गई है इसलिए सर फातिहा का नाम सूरत कंज रखा गया है पाँचवा नाम मसअला, तालीम।, तालीम के माने सिखाना और मसअला के माने मांगना यानी अल्लाह से मांगना यानी दुआ करना सिखाना चूँकि सर फातिहा में अल्लाह से मांगने का तरीक़ा सिखाया गया है वो तरीक़ा ये है कि हमारे दरबार में कोई चीज़ मांग ना हो तो सबसे पहले हमारी अज़मत और बड़ाई ताकत और क़ुदरत ज़ुबान से बयान करो और उन पर दिल से एतराफ़ और यकीन करो उसके बाद हमारे सामने अपनी ज़रूरतें और हाजतें पेश करो चूँकि सुर फातिहा में अल्लाह से मांगने का तरीक़ा सिखाया गया है इसलिए सूर फातिहा को मसअला नाम रखा गया है छठा नाम शिफा चूँकि हदीस में है सुरह फातिहा हर बीमारी के लिए शिफा है इसलिए सूर फातिहा को सूरत शिफा नाम रखा गया है सातवां नाम वाफिया है वाफिया के माने पूरी मुकम्मल ये सूरत मुकम्मल है आधी आधी नहीं की जा सकती यानी सूर फातिहा को हर रक़ात में मुकम्मल पढ़ना है एक रकात में आधी दूसरी रकात में बाकी आधी नहीं पढ़ सकते जैसे दूसरी सूरतों का हाल है यानी दूसरी सूरतें हर रकात में मुकम्मल पढ़ना ज़रूरी नहीं है बल्कि एक रकात में आधी दूसरी रकात में बाकी आधी भी पढ़ी जा सकती है क्योंकि सुर फातिहा को हर रक़ात में मुकम्मल पढ़ना है इसलिए सूर फातिहा को वाफिया भी नाम रखा गया है आठवा नाम सूरतलकाफिया काफिया के माने किफ़ायत करने वाली यानी सूर फातिहा दीगर तमाम सूरतों की तरफ़ से किफ़ायत करने वाली है मगर कुरान मजीद की दीगर तमाम सूरतें सर फातिहा की तरफ़ से किफ़ायत नहीं कर सकती चुनानचे तफसर कुरतबी में रिवायत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुरान यानी सूर फातिहा दूसरी तमाम सूरतों का बदल है लेकिन दूसरी सूरतें सूरत फातिहा का बदल नहीं है नवा नाम सूरतुल असास असास के माने बुनियाद यानी तमाम आसमानी किताबों की बुनियाद कुरान मजीद है और क़ुरान मजीद की बुनियाद सुर फातिहा है चुनानच इमाम शाब शाबई के पास एक शख्स आया और अपने पहलू में दर्द की शिकायत की इमाम शोबई ने उससे कहा असासन फातिहा पढ़ उसके बाद फरमाया मैंने रईसुल रईसुलमुसरीन हज़रत अब्दुल्ला इबन अब्बास रज़ील्ला तू को ये फरमाते हुए सुना कि हर चीज़ की एक असास यानी बुनियाद होती है पूरी दुनिया की बुनियाद मक्का है क्योंकि सबसे पहले पानी में से सिर्फ़ काबा ही ज़ाहिर हुआ उसके बाद चारों तरफ़ ज़मीन फैलती चली गई आसमानों की बुनियाद सातवा आसमान जिसका नाम अरीब है ज़मीन की बुनियाद अजीब है यह निचले सातवें ज़मीन का नाम है जन्नतों की बुनियाद जन्नत अदन है यह जन्नतों की नाफ़ है उसी पर जन्नत की बुनियाद रखी गई है आग की बुनियाद जहन्नुम है यह सबसे नीचे वाला तबका है इंसान की बुनियाद हज़रत आदम अलात वाम ही हज़रत आदम ही के ज़रिए इंसानी नस्ल वजूद में आई है नबियों की बुनियाद हज़रत नलात ही, ही बनी इसराइल की बुनियाद हज़रत याकूब अलात वाम ही तमाम आसमानी किताबों की बुनियाद क़ुरान मजीद है और क़ुरान मजीद की बुनियाद सुर फातिहा है और सूर फातिहा की बुनियाद तस्मिया यानी बसमल है जब तू बीम बीमार हो या तुझे कोई तकलीफ़ पहुँचे तो तू सुर फातिहा पढ़ तुझे शिफा मिलेगी दसवां नाम सूरतुल मसानी के माने दोहराना चूँकि सुर फातिहा हर रकात में दोहराई जाती है इसलिए सूर फातिहा का नाम मसानी रखा गया है अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबार को ताला तमाम मुसलमानों को क़ुरान मजीद को पढ़ना सीखने रोज़ाना उसकी तिलावत करने उसको समझने उस पर अमल करने और उसको दूसरों तक पहुंचाने की तोफ़ी अता फ़रमाए आमीन वाखिर रब्बिल आलमीन Love.